दोस्तों, इस वीडियो में दिखाया जा रहा था कि पुराने फोन के कवर पर कोलगेट और तेल नमक और उसके ऊपर पानी डाले कवर नया जैसा चमक जाता है। आपको और इस बंदे को बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा था। ट्राई करने की सोचता है, खराब कवर को ले आता है और उसके ऊपर कोलगेट नमक और तेल डालकर पानी भर देता है। 24 घंटे के रख देता है। इसका कवर नया जैसा होगा या नहीं। देखने से पहले आप सभी लोग लड़कियों की रील पर खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते हो। अपने महादेव के लिए कौन कौन लाइक सब्सक्राइब करता है और कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। फिर ये भाई 24 घंटे बाद आके देखता है तो कवर बिल्कुल चमक जाता है। गजब यार।